आज मैं बनाने जा रही हूँ मिनी मटर समोसा जो कि बहुत टेस्टी लगता है खाने को। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना। मिक्सर के जार में डालेंगे 4 से 5 हरी मिर्ची, लहसुन का एक फूल है और यहाँ पे अदरक है। तो अदरक को यहाँ पे मैं थोड़ा छोटा छोटा पीस कर दे रही हूँ ताकि आसानी से ग्राइंड हो सके। अब कढ़ाई में डालेंगे यहाँ पे 2 से 3 चम्मच के करीब तेल। फिर यहाँ पे ग्राइंड किया हुआ अदरक मिर्ची जो लहसुन था उसे मैं डाल रही हूँ। 2 मिनट के लिए इसे मिक्स करते हुए भून लेंगे ताकि लहसुन का कच्चापन यहाँ पे निकल जाए। फिर यहाँ पे मैं डाल रही हूँ 1 बाउल ग्रीन फ्रेश मटर, जो भी मार्केट में फ्रेश वाले मटर आए हुए हैं उसे मैं डाल रही हूँ। मिक्स कर लेंगे इसे और अब इसे ढक करके मैं सॉफ्ट होने तक पका लूँगी। तो मटर यहाँ पे सॉफ्ट हो चुका है। फिर मैं इसमें डालूँगी उबले हुए आलू को हाथ से फोड़ करके मैं यहाँ पे डाल रही हूँ। मिक्स करते हुए इसे 10 मिनट के लिए भून लेंगे। फिर मैं इसमें डालूँगी थोड़ा सा हल्दी पाउडर, मिर्ची पाउडर, ज़रा सा यहाँ पे मैं डाल रही हूँ धनिया पाउडर, नमक और गरम मसाला। अब वापस से सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे और 3-4 मिनट के लिए और भी इसे भून लेंगे। फिर मैं इसमें डालूँगी बारीक कट किया हुआ हरा धनिया। अब एक बार इसे मिक्स कर लेंगे। तो इस तरीके से फिलिंग बन के तैयार हो चुकी है यहाँ पे समोसे के लिए। तो मैं इसे एक प्लेट में निकाल दे रही हूँ ठंडा होने के लिए। तो जब तक यहाँ पे अभी आलू ठंडा होगा तब तक मैं यहाँ पे समोसा के लिए मैदा लगा ले रही हूँ। तो मैदा को सबसे पहले तो मैं चाल ले रही हूँ। फिर मैं इसमें डालूँगी थोड़ा सा ऑयल, नमक और अजवाइन। इसे मिक्स कर लेंगे। तो मिक्स करने के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ गुनगुना पानी। तो इससे गुनगुना पानी से एक टाइट सा यहाँ पे डो लगा के रेडी कर लेंगे। दस मिनट के लिए मैं इसे ढक के रखी थी मैदा को, और अब इसे अच्छी तरीके से पटकते हुए बढ़िया से इसे मिक्स कर लेंगे। एक बार फिर से बराबर कर लेंगे तो बहुत ही बढ़िया से समोसे के ऊपर की पापड़ी तैयार होती है। तो इस ढंग से रोल करते हुए इसकी लोइयां मैं तोड़ ले रही हूँ पहले, और अब इसे छोटे छोटे पूरी की तरह बेल के रेडी कर लेंगे। तो इस तरीके से पतला बेलने का है इसे, और अब इसे चाकू से बीच से कट कर लेंगे। कट करने के बाद इसके कॉर्नर्स पे लगाएंगे थोड़ा पानी ताकि ये आसानी से चिपक सके, और इसे इस ढंग से फोल्ड करके इसका एक कोन बना लेंगे। अब यहाँ पे जो मैं मटर और आलू की फिलिंग बनाई थी समोसा के लिए वो इसमें डालेंगे, और फिर साइड के बचे हुए पार्ट को भी ऐसे चिपका देंगे। बहुत ही बढ़िया से यहाँ पे समोसा का शेप ले लिया है ये। तो इस तरीके से मैं बाकी के समोसों को भी पहले रेडी कर ले रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने 6 समोसे रेडी किए हैं। अब इसे गरम तेल में डालेंगे। तो तेल बहुत तेज़ गरम भी नहीं रखना है, नॉर्मल रखने का है। अब अलटते पलटते हुए इसे दोनों साइड से फ्राई कर लेंगे बिल्कुल लाल होने तक। मीडियम फ्लेम पे ही इसे फ्राई करेंगे। तो इस तरीके से हमारा बहुत ही बढ़िया सा टेस्टी सा मिनी मटर समोसा बन के रेडी है। साथ ही इसके लिए मैं फ्राई कर रही हूँ हरी वाली मिर्ची।
एन्जॉय।